So a very good morning to each one of you present here. This is Sanket Hinduja, along with my team members, are going to make you understand about the three very basic topics, that is inventory, cash management and audit of petrol pump. So wait, don't worry, we will make you to understand these topics with very ease. So before moving to inventory, cash management and audit of petrol pump, let us join with a special topic, that is Reliance BP Mobility Limited. Reliance BP Mobility Limited is a joint venture between the two iconic brands, that is Reliance Industries Limited and British Petroleum. Reliance Petroleum Company is an Indian petroleum company which is owned by Mr. Mukesh Ambani and which specializes in oil and energy, whereas the British Petroleum is a British petroleum company which specializes in oil and energy, whose headquarters are in London. So this was all about Reliance BP Mobility Limited. Now it's our time to begin our presentation with the very first topic, that is inventory. So here I welcome my dearest friend from my team, from my group, Vatika Malaya, to come here and present his views on inventory. Here my topic is inventory. First of all, what is inventory management? Inventory management refers to the process of ordering, storing, using and selling of a company's inventories and finished goods, as well as warehousing processes of such item. Types of inventories. So there are three types of inventory: HSD, high speed diesel, MS, motor spirit, and then lubricant. The lubricant types of inventory management at site. There are underground tankers for filling the inventories of petrol and diesel. Second, payment of order in advance. जो हमारी इन्वेंट्री की पेमेंट होती है वो एडवांस में हो जाती है और ये बैंक से बैंक अकाउंट में जाती है, इसको बोलते हैं हम EDFS, इलेक्ट्रॉनिक डीलर फाइनेंस सिस्टम। इन्वेंट्री सिक्योर, जो हमारी इन्वेंट्री रहती है वो GPS के थ्रू सिक्योर रहती है। जो हमारी इन्वेंट्री की जो लॉग रहता है, इसकी एक की हेड ऑफिस के पास रहती है और एक हमारे पेट्रोल पंप पर। ये हमारा मेथड ऑफ क्वांटिटी चेक। तो देयर आर टू टाइप्स ऑफ मेथड होती है, ऑटोमेटिक टैंक गेज और डिप मेथड। डिकेंटेशन, डिकेंटेशन एक प्रोसेस होती है जो पेट्रोल पंप में बहुत मेन होती है। ये डिकेंटेशन प्रोसेस में होता है कि जो हमारा टैंकर होता है उससे हमारे अंडरग्राउंड टैंकर में फिल की जाती है इन्वेंट्री। हमेशा डिकेंटेशन प्रोसेस डे टाइम में करनी चाहिए और वहाँ पे फोन का यूज नहीं करना चाहिए। Proper sign would be installed at decantation area to avoid any authorized identity. Smoking or fumigation should be prohibited. Flame proof junction boxes should be installed near this area. Lorry driver carrying his driving license, trump card and instruction booklet with him. Engine should be in neutral position, handbrake should be stitched and tire should be. Types of losses. There are two types of losses: normal loss or abnormal loss. Then I would like to call Mahek Jain and Rashi Samaiya for next topic. My name is Mahek Jain. My name is Rashi Samaiya. We are standing here to present cash management of petrol pump. तो कैश मैनेजमेंट हर फील्ड में बहुत ज़रूरी होता है। इसमें हम बताएंगे कि पेट्रोल पंप में कैश मैनेजमेंट कैसे होता है। कैश मैनेजमेंट के लिए रिसीप्ट और पेमेंट दो चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है। तो कैश पेट्रोल पंप में कैश रिसीप्ट होता है दो तरीके से। पहला होता है डिजिटल फॉर्म और दूसरा होता है कैश फॉर्म। डिजिटल फॉर्म में तीन तरह के होते हैं। पहला होता है क्रेडिट कार्ड, दूसरा होता है ट्रांसकनेक्ट कार्ड और तीसरा होता है फोन पे। इसके माध्यम से अपन रिसीव कर सकते हो। कैश में हैंड टू हैंड कैश पेमेंट हो जाता है। इसी तरह एम्प्लॉय का पेमेंट होता है, ऑनलाइन पेमेंट है और ये ऑफलाइन पेमेंट है। जब शिफ्ट चेंज होती है तो वहाँ 1500 रुपये से स्टार्ट किया जाता है फॉर चेंजिंग चेंज। लाइक एग्जाम्पल, जैसे 50,000 है तो उनको माइनस किया जाता है ऑनलाइन पेमेंट और कार्ड पेमेंट से। और उनके पास खुद की डायरी होती है, जो कैश आते हैं वो उसमें लिख लेते हैं। और उनकी शिफ्ट 8 घंटे की होती है।
कैश पेमेंट एक उस तरीके से भी होता है, जब इन्वेंट्री आती है तो इन्वेंट्री आने पर एक बैंक टू बैंक अकाउंट रहता है जिससे पेमेंट होता है, उस अकाउंट का नाम होता है EDFS, मतलब इलेक्ट्रॉनिक डीलर फाइनेंस सिस्टम। इससे अपन इन्वेंट्री का पेमेंट कर सकते हैं। और जो प्रीटी एक्सपेंस होते हैं उसका भी एक रिकॉर्ड होता है, जब हम वहाँ सर्वे करने गए तो वहाँ हमें एक रिकॉर्ड बताया था जो अथॉरिटी के पास शो होता है, जिससे उसकी पूरी पेमेंट हो जाती है। इंश्योरेंस, वहाँ पे कैश रखा रहता है, उनका इंश्योरेंस होना जरूरी है क्योंकि वहाँ पे लॉस इंश्योरेंस होता है तो लॉस का पता चल जाता है। कैश डिपॉजिट, कैश डिपॉजिट डेली होता है बैंक में, जहाँ जब हम गए थे तो उन्होंने बताया था कि 2 से 3 के बीच में कैश डिपॉजिट हो जाता है। और वहाँ पे एक लॉकर होता है जहाँ पे वो पूरा कैश सेव करके रख देते हैं। That's all about my topic. Now we are inviting to Devendra Bhaiya and Ankit Bhaiya to present next topic. Hello, my name is Devendra Kushwaha and my topic is about audit. So, audit is an independent examination of books by external body. ऑडिट एक प्रोसेस होता है जिससे हम बिजनेस की ट्रू एंड फेयर वैल्यू को जान सकते हैं। ऑडिटर अपने ओपिनियन फाइनेंस स्टेटमेंट को देखकर देता है और वो ये इंश्योर करता है कि वो फ्री है मिस मटेरियल स्टेटमेंट से, और जो रूल्स एंड रेगुलेशन जो बिजनेस में जरूरी है वो क्या रूल्स एंड रेगुलेशन अप्लाई हो रहे हैं या उन्हें फॉलो हो रहे हैं या नहीं। सेकंड, ऑडिट वेबसाइट, जब हम साइट पर विजिट करने गए तो हमें पता चला कि जो रिलायंस बीपी लिमिटेड है वो एक ऑडिटर को अपॉइंट करती है जो एक एक्सटर्नल एजेंसी होता है। ऑडिटर के पास एक अपॉइंटमेंट लेटर होता है जो मेक श्योर करता है कि वह ऑथराइज है ऑडिट करने के लिए या नहीं। ऑडिट क्राइटेरिया एंड साइट, जब हम साइट पर गए तो हमें मालूम पड़ा कि वहाँ 800 क्राइटेरिया होते हैं ऑडिट के जो फॉलो किए जाते हैं, और ऑडिटर उन क्राइटेरिया को चेक करता है और अपनी ऑडिट की प्रोसेस को करता है। फर्स्ट क्राइटेरिया है ऑपरेशन एक्टिविटीज़, जो पेट्रोल पंप में मेन एक्टिविटीज़ होती हैं रिफ्यूलिंग से रिलेटेड। तो रिफ्यूलिंग के लिए वहाँ पर जो डिस्पेंसर हैं या जो नोजल्स हैं, सबसे पहले वो उनको चेक करता है कि वो सही हैं या नहीं, वो सही से काम कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। सेकेंड, हेल्थ सेफ्टी एंड एनवायरमेंट, हेल्थ सेफ्टी एंड एनवायरमेंट से रिगार्डेड क्राइटेरियाज के जो पॉइंट है उनको चेक करता है। जैसे फोर्थ पॉइंट, लाइसेंस रिक्वायरमेंट, ऑडिट साइट पर पेट्रोल पंप के लिए जो लाइसेंस रिक्वायरमेंट है उनको चेक करता है। वहाँ पे 9 लाइसेंस की रिक्वायरमेंट होती है एंड 3 सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट होती है। जो ऑडिटर चेक करता है कि वो लाइसेंस है या नहीं और सर्टिफिकेट है उनकी एक्सपायरी डेट तो नहीं हो चुकी। सेकेंड, स्टीकर, ऑडिटर वहाँ पे स्टीकर को भी चेक करता है जो सेफ्टी से रिगार्डेड वहाँ पर लगे होते हैं, फायर एक्सटेंशन, डेंजर, स्मोकिंग, डीजल एंड एक्सेट्रा। और लास्ट इज सर्विस, पेट्रोल पंप पे 3 टाइप के सर्विस जो कस्टमर को फ्री दी जाती हैं, जैसे वाटर, वॉशरूम एंड एयर फैसिलिटी। थैंक यू एंड नाउ आई वुड लाइक टू कॉल अंकित हिंदुजा टू कम हियर एंड एक्सप्लेन अवर टॉपिक। Thank you, Devin, for making us understand about audit. So, before moving to internal control system, let me make you clear about a type of petrol pump. Since there are 3 types of petrol pump, that is COCO, company owned and company operated. Second is CODO, company owned and dealer operated. Third is DODO, that is dealer owned and dealer operated. So, Reliance has something around 1,394 petrol pumps, out of which 518 are company owned and other are dealer operated. So when we visited the state's Top Gear Fuel Center Khurai, we found it. It is a DODO type. So it's a time to go for internal control system. As you can see, internal control system means all those activities which are being adopted by the management for the smooth running of the business enterprises. यानी कि वो सारी एक्टिविटीज़
जो एक मैनेजमेंट एक अपने ऑर्गेनाइजेशन में उसको अपनाता है कि उसकी जो बिजनेस एक्टिविटीज है उसको सही तरीके से चलाना, इसको और बेहतर समझते हैं। इंटरनल कंट्रोल दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला शब्द इंटरनल, दूसरा मतलब कंट्रोल। इंटरनल का मतलब होता है अंदरूनी, कंट्रोल मतलब नियंत्रण, मतलब अंदरूनी तौर पर आप अपनी एक्टिविटीज को कैसे नियंत्रित करते हैं उसे हम इंटरनल कंट्रोल कहते हैं। फिर जब हम सेट स्टॉक के ऊपर सेंट खुरई में गए तब हमने इंटरनल कंट्रोल के कुछ देखे, जैसे फर्स्ट था रियल टाइम सॉफ्टवेयर मॉनिटरिंग सिस्टम। सॉफ्टवेयर मॉनिटरिंग सिस्टम ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसमें जो भी एक्टिविटीज उस ऑर्गेनाइजेशन या जो भी एक्टिविटीज उस पेट्रोल पंप में हो रही हैं उस पर नजर बनाए रखना, जैसे कोई भी आप पेट्रोल पंप का स्टेटस या कितने किस एम्प्लॉयर कितना पेट्रोल पंप या डीजल सेल किया गया है एक्सेट्रा। फिर सेकेंड है सीसीटीवी कैमरास। सीसीटीवी कैमरास एक इंटरनल कंट्रोल सिस्टम का एक ऐसा पार्ट है जो ये हमें हेल्पफुल रहता है कि अगर कुछ भी मिस हैपनिंग हो रही है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में तो ये हमें एविडेंस काम करता है। थर्ड है फायर एक्सटिंग्विशर। सिंस जो डीजल और पेट्रोल होते हैं वो जल्दी से फायर को कैच कर सकते हैं, इसलिए इसको अनहोनी ना हो इसलिए हम इसका फायर एक्सटिंग्विशर का यूज करते हैं। पर आता है की मैनेजमेंट सिस्टम। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और नया फैक्टर था जो हम लोगों ने इस पेट्रोल पंप जाके सीखा, की मैनेजमेंट सिस्टम। इसमें एक GPS लगा हुआ होता है जो डायरेक्ट उस जो मुंबई में जो उनका जो ब्रांच है वहां से उनका कनेक्टेड होता है, और इसकी एक टाइम लिमिट होती है कि किस कितने टाइम लिमिट के लिए कौन सी की यूज की जा सकती है। शिफ्ट हैंड ओवर लॉग बुक, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर हैगा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम का कि एक शिफ्ट से आप शिफ्टिंग से आप हर चीज को मैनेज करते हैं। ये शिफ्ट अलॉट की जाती है कि जैसे 8 घंटे की शिफ्ट है, 602 की शिफ्ट में ये 4 एम्प्लॉयज या 8 एम्प्लॉयज काम करेंगे और उसके अंदर वो सारी वो चीज प्रोवाइड करते हैं कि वो डीजल पेट्रोल कितना सेल करते हैं। सो दिस वॉज ऑल अबाउट इंटरनल कंट्रोल सिस्टम। So here we have completed our presentation. I hope you have liked it. So at last, concluding our all views on our inventory, cash management and audit, we the group members are here to provide a special thanks to Mr. Abhilash sir who given us his time, his precious time to make us understand these three topics very clearly so that we can be able to make you understand these topics here. Thank you.